नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल टेक सुमित ब्लॉग में। दोस्तों बता दें, एक ऐसे ही सिरप लेके आए हैं जिसको ठंडक के मौसम में खांसी एक कॉमन बीमारी है के रूप में जाना जाता है। इसलिए खांसी के लिए हम आपके लिए एक ऐसी ही सिरप लेके आए हैं जिसका नाम ग्रीनलिक्टस है, जिसे हम लोगों को इस सिरप से भली बात परिचित होंगे। दोस्तों आपको बता दें कि जिसका कंपनी का नाम है वर्ल्डेक्स फार्मास्यूटिकल्स पीवीटी एलटीडी, आपको तो ही इस बारे में पता ही होगा। दोस्तों बता दें कि जो यह सिरप है वह 100 ml का है, जो कि यह 104 रुपीज़ का इस समय आ रहा है। दोस्तों इसके साल्ट की बात करें तो इसका साल्ट है डेक्स्ट्रोमेथासोन और हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनामाइन और मैलेट गाइफेंसिन एंड अमोनियम क्लोराइड सिरप है। दोस्तों बता दें कि यह सिरप एंटी एलर्जी एंड नॉन नार्कोटिक कफ है और इसके लिए सभी प्रकार के कफ के लिए इसका बेमिसाल यह सिरप है। दोस्तों बता दें कि यह कफ एलर्जी कंडीशन में भी इसका 101% एलर्जी के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। एल्टी कफ आकर्षक रूप में भी इसे जाना जाता है। यह फेमस ब्रांड है। गले में खराश, खुली कफ में जमा होने पर इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों बता दें कि यह एडल्ट लोगों को दिन में 3 बार पीना होता है और बच्चों को आप किसी डॉक्टर के अनुसार आप दिखा के इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों बता दें कि इसके कंपोजिशन के जिसका कितना पॉइंट है। दोस्तों बता दें कि इसका डेक्स्ट्रोमेथासोन और 5.0 mg और इसमें क्लोरोफेनामाइन 2.5 और गाइफेंसिन 50 mg का है और इसकी अमोनियम क्लोराइड 60 पॉइंट का है। दोस्तों बता दें कि यह बहुत ही एंटी एलर्जी के रूप में जाना जाता है। सर्दी हो या एनी कंडीशन में इसे यूज किया जाता है।